मैक्स और क्लार्क दोनों ही जब वापस जाने के लिए मुड़े, वो उस औरत और उसकी बेटी से टकरा गए जो गैस स्टेशन में कुछ खाने के लिए रुके थे। मैक्स ने उन दोनों से बोला, तुम लोग इतनी रात को बीच सड़क में क्या कर रहे हो? ये जगह सुरक्षित नहीं है। मैक्स ने फिर उन्हें गौर से देखा तो वो औरत और उसकी बेटी डर के मारे कांप रही थी। उस औरत की बेटी ने एक बिल्डिंग की तरफ इशारा करते हुए मैक्स से बोला, मिस्टर, इस एरिया की लाइट्स चली गई है। फिर औरत ने बोला, हाँ, और ये हमें अजीब लगा तो हम गैस स्टेशन से बाहर आ गए, क्योंकि हम गैस स्टेशन के अंदर सुरक्षित महसूस नहीं कर रहे थे, इसलिए। उस औरत की बेटी का नाम क्लारा था। क्लारा ने फिर बोला, हमें कुछ अजीब आवाज सुनाई दी। उसकी मम्मी ने भी बोला, हाँ, हमें कोई अजीब आवाज सुनाई दी। क्लारा और उसकी मम्मी ने बोला, वो आवाज कहीं पीछे से आ रही थी। मैक्स ने बोला, ठीक है, पर पहले वापस गैस स्टेशन में चलते हैं, वहाँ पे हम सुरक्षित रहेंगे, उसके बाद देखते हैं कि हमें क्या करना चाहिए। फिर मैक्स, क्लारा और उसकी मम्मी सब वापस गैस स्टेशन के अंदर चले गए।